Good morning everyone. We'll continue with our lecture. Yesterday we started with cytology or study of cell. In yesterday's topic we talked about who discovered first cell, that was Robert Hooke, who discovered first living cell, Erwin Leeuwenhoek. We also talked about various types of cells, prokaryotic cell, eukaryotic cell. Thereafter we also talked about your cell theory given by Theodor Schwann, Matthias Leiden, as well as Rudolf Virchow. Then we moved on towards structure of cell or components of cell. So today we are going to continue from that specific topic, that is components of cell. When you talk about components of cell is basically made up of how many components? Cell is made up of three components: cell boundary, cytoplasm, and nucleus. So a cell consists of three components. It doesn't matter whether it is a plant cell or animal cell, it will have these three components: cell boundary, cytoplasm, and nucleus. And if you're talking about cell boundary, there are two components for cell boundary: cell wall and cell membrane. When you're talking about cytoplasm consists of cell organelles. And cell organelles, over here there are few mention of cell organelles: ER, endoplasmic reticulum, mitochondria, plastid, Golgi complex, lysosomes, ribosome, cytoskeleton, and centrioles. And last component is of course nucleus. So there are three components of cell. In today's class, we'll be dealing with your various components of cell. So the first component that we are going to deal today is cell boundary. When you're talking about cell boundary, we have to talk about its location and what is its function. Now, when we're talking about cell boundary, it is a membranous structure present outside the cell, and it is responsible for providing shape and structural support to the cell and its components. जब हम cell boundary की बात करते हैं, ये cell के बाहर पाया जाता है, cell के चारों तरफ। जैसे हम हमारे घर की बात करते हैं, multi की बात करते हैं, society की बात करते हैं, हमारे building के बाहर, घर के बाहर एक boundary wall बना रहता है ना, बस similarly सेल के चारों तरफ एक बाउंड्री वॉल जैसा एक स्ट्रक्चर बना रहता है, इसी को हम कहते हैं सेल बाउंड्री। काम क्या है? जो सेल बाउंड्री है, ये हमारे सेल को क्या प्रोवाइड कर रही है? ये हमारे सेल को शेप प्रोवाइड करती है और स्ट्रक्चरल सपोर्ट। दैट इज, अगर सेल बाउंड्री रेक्टेंगुलर शेप में होगी तो हमारा सेल रेक्टेंगुलर होता है, अगर हमारी सेल बाउंड्री सर्क्युलर है तो हमारी सेल क्या हो जाएगी? सर्क्युलर शेप की हो जाती है। प्लस सेल को मजबूती प्रोवाइड करता है ताकि ये फ्रीली एग्जिस्ट कर सके। जब हम सेल बाउंड्री की बात करते हैं, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ सेल बाउंड्री आर देयर? डिपेंडिंग ऑन टाइप ऑफ सेल, देयर आर टू टाइप्स ऑफ सेल बाउंड्रीज, सेल वॉल एंड सेल मेम्ब्रेन। वैसे आपको पता होगा, फिर भी एक रिमाइंडर दे देते हैं। सेल वॉल की अगर हम बात करें, सेल वॉल खाली प्लांट सेल में पाया जाएगा। जब हम बात करते हैं सेल मेम्ब्रेन की, ये प्लांट सेल में भी है, एनिमल सेल में भी है। तो ये दोनों की यूनिकनेस है। Cell wall is found in only in plant cell, while cell membrane is found in both plant and animal cell. एक एक करके डील करते हैं। So, first cell boundary, that is cell wall. जब हम cell wall की बात करते हैं, it is present only in plant cell. ये खाली plant cell में पाया जाता है, animal cell में है ही नहीं। Again, जब हम plant cell की बात करते हैं, देख लेते हैं कौन कौन से organisms plant cell में आ जाएंगे। Plants, फंगस, फंजाई एंड बैक्टीरिया, ये तीन ऑर्गेनिजम्स हैं जो प्लांट सेल में कंसिडर करे जाते हैं। प्लांट्स, फंजाई एंड बैक्टीरिया। अगेन, फंगस, बैक्टीरिया किंगडम प्लांट में नहीं आते, लेकिन टाइप ऑफ सेल में सिमिलरिटी है, तो इसी वजह से यहाँ पे इसको कहाँ रखा गया है? प्लांट सेल में रखा गया है। इस डायग्राम पे ध्यान देंगे, अगर आप डायग्राम पे ध्यान दें तो आपको सेल वॉल दिख जाएगा, जो ये आपको ये थिक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा अराउंड द सेल प्लांट सेल। ये जो यहाँ पे जो थिक स्ट्रक्चर है, यही थिक स्ट्रक्चर क्या है हमारे लिए? दिस इज योर सेल वॉल। लोकेशन क्या है प्लांट सेल में? सेल वॉल इज प्रेजेंट आउटसाइड द सेल।
ये आपको दिख गया, ये जो थिक मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर मौजूद है, बाउंड्री लाइक स्ट्रक्चर मौजूद है, इसी को हम कहते हैं सेल वॉल। ओके, देखते हैं। सेल वॉल इज द आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ प्लांट सेल, इट इज प्रेजेंट आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन। इसी प्लांट सेल की अगर हम बात करें, बगल वाले जो सेल की अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, मार्क करता हूँ एक सेकेंड, यहाँ पे आपको दिख जाएगा पतली सी एक लाइन जैसी एक स्ट्रक्चर यहाँ पे मौजूद है। नाउ दिस स्ट्रक्चर इज सेल मेम्ब्रेन। ये जो यहाँ पे डार्क लाइन एक बनी हुई है, ये सेल मेम्ब्रेन है और इसके चारों तरफ मौजूद है आपकी सेल वॉल। इसको हटा देते हैं, आपको दिख जाएगा। ओके, अब ध्यान से देखिएगा, ये जो यहाँ पे पतली सी लाइन है, ये सेल मेम्ब्रेन है और इसके चारों तरफ जो ये डल लाइन आपको दिख रही है, थिक लाइन दिख रही है, ये आपकी क्या है, सेल वॉल। सो देख लेते हैं, इट इज प्रेजेंट आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन एंड इज टफ, फ्लेक्सिबल एंड समटाइम्स रिजिड इन इट्स टेक्सचर। किस चीज से बना हुआ, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इट इज मेनली कंपोज्ड ऑफ सेल्यूलोज, डिपेंडिंग ऑन ऑर्गेनिज्म ये वेरी करेगा। अगर प्लांट और एल्गे है तो ये किस चीज से बना हुआ है, सेल्यूलोज से। अगर ये बैक्टीरिया है तो फिर ये बना है पेप्टिडोग्लाइकन से। अगर ये फंगस है तो ये बना है काइटिन से। तो वापस देखते हैं, सेल वॉल कहाँ पाया जाएगा, प्लांट सेल में। कहाँ लोकेटेड है, ये बाहर का मेम्ब्रेन बनाता है, आउटर मेम्ब्रेन है, ये सेल मेम्ब्रेन के बाहर पाया जाता है। किस चीज से बना हुआ है, ऑर्गेनिज्म के हिसाब से ये वैरी करेगा। अगर प्लांट है, एल्गे है, तो फिर ये सेल्यूलोज से बना है। अगर ये बैक्टीरिया है तो फिर ये पेप्टिडोग्लाइकन से बना है। अगर ये काइटिन है तो फिर फंजाई से, सॉरी, अगर ये फंजाई है तो फिर ये काइटिन से बना है। नेक्स्ट नेक्स्ट इज फंक्शन ऑफ सेल। चलो, सेल वॉल, हमने तो सेल वॉल की बात कर दी, लोकेशन की बात कर दी, अब देखते हैं इसका फंक्शन क्या है, क्या काम करता है। क्योंकि ये बाहर मौजूद है, सो इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोटेक्टिंग द सेल अगेंस्ट फिजिकल डैमेज एंड इन्वेडिंग पैथोजन। जैसे हमारे घर की जो बाउंड्री है, बाहर की जो धूल मिट्टी, इसको रोकती है। बाउंड्री हमारे घर के लिए प्रोटेक्शन की तरह काम करती है, ताकि जो एनिमल्स वगैरह ना आए। सिमिलरली यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। जो सेल वॉल है, इट प्रोटेक्ट्स द सेल अगेंस्ट फिजिकल डैमेज एंड इन्वेडिंग पैथोजन। फिजिकल डैमेज, जो चोट लग जाती है, खरोंच लग जाती है, इसको रिड्यूस करने के लिए हेल्प करे प्लांट के लिए। प्लस जो पैथोजन वगैरह, वो सेल के अंदर एंटर करने नहीं दिए जाते। नेक्स्ट, इट प्रोवाइड स्ट्रेंथ, स्ट्रक्चरल सपोर्ट एंड मेंटेनिंग द शेप ऑफ द सेल। सेल का शेप, क्योंकि बाउंड्री की वजह से सेल रेक्टेंगुलर होगा, सर्कुलर, ये डिसाइड करा जाता है। स्ट्रेंथ और स्ट्रक्चरल सपोर्ट, ताकि सेल टिकी रहे, फिजिकल डैमेज से नुकसान ना पहुंचे, तो इस तरह से स्ट्रक्चरल सपोर्ट भी प्रोवाइड करा जा रहा है। उसके अलावा, इट एक्ट्स एज अ स्टोरेज यूनिट फॉर स्टोरिंग कार्बोहाइड्रेट्स फॉर यूज इन प्लांट ग्रोथ, स्पेशल इन सीड्स। ये भी एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है। सीड्स में कार्बोहाइड्रेट कहाँ स्टोर करी जा सकती है, सेल वॉल में स्टोर करी जा सकती है। नेक्स्ट, इट एक्ट्स एज अ परमिएबल मेम्ब्रेन। परमिएबल का मतलब है, यहाँ पे कोई भी चीज अंदर बाहर आराम से जा सकती है, छलनी जैसी चीजें यहाँ से आर पार जा सकती हैं। इट एक्ट्स एज परमिएबल मेम्ब्रेन एंड बाय अलाउंग द एंट्री ऑफ स्मॉल मॉलिक्यूल्स टू पास थ्रू, चीजों को ये आर पार जाने दे सकता है। तो ये इसकी एक प्रॉपर्टी है जिसको हम याद रखेंगे, कि जो हमारी सेल वॉल है, ये क्या है, इट इज परमिएबल इन नेचर। इस चीज को हम मार्क करके रखेंगे, ठीक, सेल वॉल इज परमिएबल इन नेचर। ओके, सेल वॉल की जब हम बात करते हैं, किस चीज से बना है, जैसे सेल्यूलोज, काइटिन, पेप्टिडोग्लाइकन प्री के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, एज वेल एज कहाँ पाया जाएगा, प्लांट सेल में। प्लांट सेल में कौन कौन से ऑर्गेनिज्म आएंगे, ये भी प्री के लिए जरूरी है। इसके अलावा सेल वॉल 3 मार्कर 5 मार्कर में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेल बाउंड्री है सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन की अगर हम बात करें, ये प्लांट सेल में भी है, एनिमल सेल में भी है। डायग्राम पे ध्यान दीजिएगा, डायग्राम पे अगर हम देखें, जो ऊपर वाला जो डायग्राम है, ये एनिमल सेल का एग्जांपल है, जो नीचे वाला डायग्राम है वो प्लांट सेल का एग्जांपल है। आई विल बी शोइंग यू कहां पे सेल मेम्ब्रेन पाया जाएगा। एनिमल सेल की बात करें, जो अपर मोस्ट जो डायग्राम है उसकी अगर हम बात करें, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं है, तो ये जो यहाँ पे जो बाउंड्री आपको दिख रही है, दिस बाउंड्री इज योर सेल मेम्ब्रेन।
यहाँ पे कोई सेल वॉल है ही नहीं, खाली यहाँ पे क्या मौजूद है, देयर इज जस्ट वन सेल मेम्ब्रेन। ओके, फिर जब हम बात करते हैं प्लांट सेल की, प्लांट सेल में आपको देख जाएगा एक एज पे जो आपकी थिक वॉल लाइक स्ट्रक्चर है वो सेल वॉल है, और इसके ठीक अंदर एक पतली सी ब्लैक लाइन बनी हुई है, दैट स्पेसिफिक ब्लैक लाइन स्ट्रक्चर इज योर सेल मेम्ब्रेन। तो अगर हम सेल मेम्ब्रेन की बात करें कहां पाया जाएगा, इट इज फाउंड बोथ इन प्लांट सेल एंड एनिमल सेल। एनीवेज, देखते हैं सेल वॉल के, सेल मेम्ब्रेन के बारे में। सेल मेम्ब्रेन इज ऑल्सो नोन एज प्लाज्मा मेम्ब्रेन, हम सेल मेम्ब्रेन को प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। इट इज फाउंड इन बोथ प्लांट एंड एनिमल सेल, दोनों में पाया जाएगा। खाली अंतर ये है, प्लांट सेल में ये सेल वॉल के साथ पाया जाता है, लेकिन एनिमल सेल में सेल वॉल है नहीं, खाली ये अकेले ही मौजूद है। नेक्स्ट, इट इज द आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ एनिमल सेल, क्योंकि बाहर और कोई कवरिंग है ही नहीं, तो ये आउटर मोस्ट कवरिंग बना हुआ है। नेक्स्ट, इट इज सेमी परमीएबल और सिलेक्टिवली मेम्ब्रेन कंपोज्ड ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन, जिसे हम लिपोप्रोटीन भी कहते हैं। तो ये किस चीज से बना हुआ है, ये लिपोप्रोटीन या फिर लिपिड प्रोटीन से बना हुआ। यहाँ पे आपको एक टर्म दिख जाएगा बाईलेयर, बाईलेयर का मतलब है यहाँ पे एक सिंगल लेयर नहीं है, यहाँ पे डबल लेयर मौजूद है। जो सेल मेम्ब्रेन है ये दो लेयर से बना हुआ है, और ये दो लेयर किस चीज से बनी हुई है, ये लिपिड और प्रोटीन से बनी या फिर लिपोप्रोटीन से बनी है। नेक्स्ट, इट एक्ट्स एज सिलेक्टिवली परमीएबल मेम्ब्रेन अलाउइंग द एंट्री ऑफ ओनली सिलेक्टेड सब्सटेंसेस इनटू द सेल, गिनी चुनी चीजों को ये सेल के अंदर एंट्री प्रोवाइड करेगा। सेल के लिए जो जरूरी चीजें उन्हें एंट्री मिलेगी, जो चीजें जरूरी नहीं है उन्हें एंट्री नहीं मिलेगी। सेल वॉल के साथ ऐसा नहीं था, सेल वॉल के लिए क्या था, कोई भी चीज अंदर बाहर हो सकती है, कोई भी चीज जा सकता है बाहर आ सकता है, लेकिन सेल मेम्ब्रेन की जब हम बात करें सिलेक्टिव चीजें ही अंदर जा सकती हैं। कौन सी चीजें अंदर जाएंगी, जो सेल के लिए जरूरी हो, फायदेमंद हो, बस उन्हीं चीजों को एंट्री मिलेगी, जो नुकसानदायक है उनको बाहर रोक दिया जाता है। सेल मेम्ब्रेन अगेन इस स्लाइड पे अगर हम बात करें, इसकी लोकेशन प्लांट एंड एनिमल सेल, प्लांट सेल के लिए ये सेल वॉल के साथ पाया जाएगा, सेल वॉल बाहर की तरफ है, सेल मेम्ब्रेन अंदर की तरफ। एनिमल सेल की अगर हम बात करें आउटर मेम्ब्रेन है, क्योंकि सेल वॉल वहां पे है नहीं, इसका ऑल्टरनेट नेम क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। नेचर क्या है, सिलेक्टिवली परमेबल या फिर सेमी परमेबल, गिनी चुनी चीजों को एंट्री देगा। नेक्स्ट, किस चीज से बना है, लिपोप्रोटीन बाइलेयर से बना हुआ है। आगे बढ़ेंगे, फंक्शंस ऑफ सेल मेम्ब्रेन, जब हम फंक्शन की बात करते हैं, इट ऑल्सो प्रोवाइड सपोर्ट एंड मेंटेन्स शेप ऑफ द सेल, जैसे सेल वॉल था ऑलमोस्ट सेम फंक्शन, ये सेल को क्या प्रोवाइड करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है, प्लस सेल के शेप को भी मेंटेन करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट, इट हेल्प्स इन ट्रांसपोर्ट ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड वेस्ट्स अक्रॉस इट, अभी हमने बात करी थी सिलेक्टिवली परमीएबल चीजों को ये कंट्रोल तरीके से अंदर बाहर कर सकता है, जो चीजें जरूरी बस उन्हीं को एंट्री मिलेगी, जो नहीं उन्हें एंट्री नहीं मिलेगी। तो इस वजह से वो क्या रहा है, यहाँ पे चीजों को ट्रांसपोर्ट करने में भी ये हेल्प करता है, जो जो चीजें सेल के लिए जरूरी है उनको अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, सेल के अंदर एंट्री दे देता है, जो चीजें इंपॉर्टेंट नहीं उसको ये बाहर ही रख देता है या फिर रिमूव कर देता है। नेक्स्ट, सेल मेम्ब्रेन ऑल्सो प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन सेल सिग्नलिंग एंड कम्युनिकेशन, बहुत कम लोगों को पता होगा लेकिन फिर भी ये आपके लिए इंपॉर्टेंट जानकारी है, सेल आपस में बात कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं, इस चीज को हम कहते हैं सेल सिग्नलिंग। जैसे कि हमारी बॉडी में कोई वायरस बैक्टीरिया घुस आता है, तो फिर हमारे WBCs एंटीबॉडीज को पता कैसे चलता है कि हाँ हमारी बॉडी में पैथोजन आ गया है, हार्मफुल पैथोजन, सेल मेम्ब्रेन के सहारे एक सेल दूसरे सेल को इन्फॉर्म करती है कि इस स्पेसिफिक एरिया में एक पैथोजन है, वायरस है, बैक्टीरिया है, तो इस तरीके से मैसेज पास होता है। और ये प्रॉपर्टी कौन शो कर रहा है, सेल मेम्ब्रेन, तो इस चीज को भी याद रखेंगे, सेल मेम्ब्रेन इज ऑल्सो इट ऑल्सो प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन सेल सिग्नलिंग एंड कम्युनिकेशन। नेक्स्ट ऑर्गेनेल की अगर हम बात करें, नेक्स्ट ऑर्गेनेल इज न्यूक्लियस, डायग्राम पे ध्यान देंगे, नेक्स्ट कंपोनेंट जो है हमारा वो है न्यूक्लियस। डायग्राम पर अगर हम ध्यान दें, ये जो है ये डायग्राम एनिमल सेल का है, यहाँ पे सेंट्रल एरिया पर अगर ध्यान देंगे, यहाँ पे जो ये सर्कुलर स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है,
इस सर्कुलर स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस की खासियत ये है कि यूकैरियोट में है, प्रोकैरियोट में नहीं है। अगर आपको याद होगा प्रोकैरियोट का फुल फॉर्म क्या था, अंडर डेवलप्ड न्यूक्लियस, वहीं पे यूकैरियोट का मतलब क्या था, डेवलप्ड न्यूक्लियस। तो ये जो डायग्राम में जो आपको न्यूक्लियस दिख रहा है ये किसका है, यूकैरियोटिक सेल का है, एक एनिमल सेल का है। इसी के बारे में पढ़ेंगे। जब हम न्यूक्लियस की बात करते हैं, न्यूक्लियस को क्या कहा जाए, न्यूक्लियस का प्रॉपर्टी क्या है, इट इज अ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल दैट कंटेन्स जेनेटिक मटेरियल डीएनए ऑफ यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। ये मेम्ब्रेन बाउंड है, आपको डायग्राम में भी दिख जाएगा। यहाँ पे ये आपको जो एक सेकंड, आपको ये डायग्राम में दिख जाएगा, ये जो न्यूक्लियस बना हुआ है इसके चारों तरफ एक पतली सी एक डार्क पर्पल कलर की एक लाइनिंग मौजूद है। ये क्या है, एक मेम्ब्रेन है। इस मेम्ब्रेन को हम कहते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। सो न्यूक्लियस इज अ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल दैट कंटेन्स जेनेटिक मटेरियल। जब हम जेनेटिक मटेरियल की बात करें, हम यहाँ पे बात करें डीएनए की, और कहाँ पाया जाएगा, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में ही पाया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं इसको डिस्कवर किसने करा है। इट वॉज डिस्कवर्ड बाय रॉबर्ट ब्राउन। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हु वाज द डिस्कवरर, ये हमारे लिए प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, इसका ऑल्टरनेट नेम क्या है, इट इज ऑल्सो नोन एज ब्रेन ऑफ द सेल। ये भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट प्री क्वेश्चन बन गया। इसके अंदर जेनेटिक इंफॉर्मेशन हो सकता है इन फॉर्म ऑफ डीएनए एंड आरएनए। इसके पास डीएनए भी है, आरएनए भी यहाँ पे मौजूद है। नेक्स्ट, इट इज कंपोज ऑफ फोर कॉम्पोनेंट्स, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोलस एंड क्रोमोसोम। अगर डायग्राम को ध्यान से देखें तो आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ये जो बाहर का जो ये स्ट्रक्चर है, कवरिंग वाला, एनवलॉप वाला स्ट्रक्चर, इसे हम कहते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। फिर ये जो लाइट पर्पल वाला जो एरिया है यहाँ पे, इस एरिया को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म। यहाँ पे जो डार्क सर्कल बना हुआ है, इस डार्क सर्कल वाले एरिया को हम कहते हैं न्यूक्लियोलस, ये जो एरिया है। फिर इसी में आपको अब दिख जाएगा यहाँ पे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स यहाँ पे बने हुए, रेशे जैसे स्ट्रक्चर्स बने हुए। ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स क्या है, क्रोमोसोम के अंडर डेवलप्ड फॉर्म है। तो जब हम न्यूक्लियस की बात करते हैं, न्यूक्लियस के कितने कॉम्पोनेंट्स हैं, चार कॉम्पोनेंट्स हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। न्यूक्लियस के चार कॉम्पोनेंट्स हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोलस एंड क्रोमोसोम। एक एक को डील करेंगे इंडिविजुअली, ये थ्री मार्कर और प्री के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट वन इज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ओके, डायग्राम पे ध्यान देंगे, ये न्यूक्लियस का डायग्राम है, न्यूक्लियस को मैग्निफाई करके दिखाया गया है। अगर आप ध्यान दें तो न्यूक्लियस के चारों तरफ आपको यहाँ पे ये थिक स्ट्रक्चर आपको दिख जाएगा। ये जो स्ट्रक्चर यहाँ पे मौजूद है एनवलप जैसा, इसी स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। बाय द वे, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और जो सेल मेम्ब्रेन है दोनों एक ही चीज है। अंतर खाली ये है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन न्यूक्लियस के बाहर पाया जाएगा और वहीं पे सेल मेम्ब्रेन सेल के बाहर। दोनों की प्रॉपर्टी नेचर एक जैसी, एक ही चीज से बनी है। देखते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज अ बाईलेयर मेम्ब्रेन एंड इट इज मेड अप ऑफ प्रोटीन एंड लिपिड, या फिर कह सकते हो लिपोप्रोटीन। सेल मेम्ब्रेन भी ऐसी ही चीज से बना हुआ था, लिपोप्रोटीन से बना था, बाईलेयर था। नाउ इट कंटेन्स माइक्रो होल्स थ्रू विच साइटोप्लाज्म मतलब सेल एंड न्यूक्लियर एक्सचेंज टेक्स प्लेस। सेल के अंदर और न्यूक्लियस के बीच में चीजें यहाँ पे क्या हो सकती है, एक्सचेंज हो सकती है। यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वाले डायग्राम पे अगर आप ध्यान दें, आपको यहाँ पे दिख जाएगा योर सेल माइक्रो होल्स, या फिर जिसे हम कहते हैं न्यूक्लियर पोर। ये जो गैप यहाँ पे बना हुआ है, इस गैप को हम क्या कहते हैं, माइक्रो होल्स। इस गैप के जरिए क्या हो सकती है, चीजें एक्सचेंज हो सकती है, किसके बीच में, न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म के बीच में। नेक्स्ट, इट इज हाईली इम्परमीबल इन नेचर एंड प्रेजेंट इन यूकैरियोट्स ओनली। हाईली इम्परमीबल से हम क्या समझते हैं, दैट मीन्स यहाँ पे सबको एंट्री नहीं मिलेगी,
न्यूक्लियस के लिए जो जरूरी है बस उससे एंट्री मिलेगी वरना नहीं। थोड़ा सा कंपैरिजन कर लेते हैं, सेल वॉल क्या था, फुल्ली परमेबल, कौन अंदर जा रहा है कौन बाहर जा रहा है कोई मतलब नहीं। लेकिन जब सेल मेम्ब्रेन की बात करें, सिलेक्टिवली परमेबल, वो चूज करता है जो सेल के लिए जरूरी है बस उन्हीं को एंट्री मिलेगी। लेकिन जब हम बात करते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, नो एंट्री जोन, न्यूक्लियस को जरूरी है तो ही बुलाया जाएगा वरना बाहर में जाओ आपको एंट्री नहीं मिलेगी। तो इस वजह से ये क्या है, हाईली इम्परमेबल इन नेचर। नेक्स्ट, इट प्रोवाइड शेप एंड सपोर्ट टू द न्यूक्लियर कॉम्पोनेंट्स। जैसे सेल मेम्ब्रेन का था बस सिमिलर है, ये भी सेल को क्या प्रोवाइड कर रहा है, सॉरी न्यूक्लियस को क्या प्रोवाइड कर रहा है, ये न्यूक्लियस को शेप प्रोवाइड कर रहा है। जैसे डायग्राम में आपको दिख जाएगा जो न्यूक्लियस है ये क्या बना हुआ है, सर्क्यूलर बना हुआ है। तो ये शेप प्रोवाइड कर रहा है प्लस सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। सपोर्ट किसको प्रोवाइड करता है, न्यूक्लियस के अंदर जो कॉम्पोनेंट्स मौजूद हैं उनको ये सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। ये इंडिविजुअली थ्री मार्कर के लिए इंपॉर्टेंट है। और किस चीज से बना हुआ है, ये प्रीकली इंपॉर्टेंट, इट इज मेड अप ऑफ लिपोप्रोटीन बायलेयर। नेक्स्ट, न्यूक्लियोप्लाज्म। अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखें, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के ठीक अंदर का जो ये स्पेस है, ये पूरा जो स्पेस है, इसी स्पेस को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म। न्यूक्लियोप्लाज्म इज नथिंग बट साइटोप्लाज्म। अभी हमने पढ़ा था सेल कंपोनेंट में कि तीन कंपोनेंट्स हैं, सेल बाउंड्री, साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियोप्लाज्म साइटोप्लाज्म एक जैसे है, खाली अंतर यह है न्यूक्लियोप्लाज्म न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर का एरिया है, साइटोप्लाज्म सेल मेम्ब्रेन के अंदर का एरिया है। तो इस वजह से नाम में अंतर है, वरना नेचर प्रॉपर्टी सब कुछ सेम है। तो न्यूक्लियोप्लाज्म कहाँ मौजूद है, न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर की तरफ। देखते हैं इसके बारे में, इट इज द प्रोटोप्लाज्म ऑफ न्यूक्लियस। प्रोटोप्लाज्म क्या है, जेली लाइक मैट्रिक्स है। कहां पाया जाएगा, इट इज फाउंड विद इन द न्यूक्लियस ऑफ सेल। ये न्यूक्लियस के अंदर ये जो जेली लाइक मैट्रिक्स है, जेली लाइक सब्सटेंस है, इस स्पेसिफिक एरिया को हम कहते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। नेक्स्ट, इट इज यूजुअली फाउंड इन न्यूक्लियस ऑफ यूकैरियोटिक सेल। प्रोकैरियोटिक्स में तो न्यूक्लियस है ही नहीं, तो इस वजह से कहां पाया जाएगा, यूकैरियोटिक सेल में ही पाया जाएगा। काम क्या है, इट्स प्राइमरी फंक्शन इज टू एक्ट एज सस्पेंशन मीडियम, स्पॉन्ज की तरह काम करता है, जेली की तरह काम करता है। किसके लिए, न्यूक्लियर कॉम्पोनेंट्स के लिए। जैसे ये डीएनए है, आरएनए, यहाँ पे आपको ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स आपको दिख रहे हैं ना, दीज आर योर डीएनए एंड आरएनए। ये जो न्यूक्लियर कॉम्पोनेंट्स है इनको एक ही जगह पे स्टेबल रहने में हेल्प करता है। स्पॉन्ज जैसे होने की वजह से न्यूक्लियर प्लांट क्या करता है, इनको एक ही जगह पे स्टिक होने में हेल्प करता है। तो इसके फंक्शन को ध्यान रखेंगे, इसका फंक्शन क्या है, इट एक्ट्स एज सस्पेंशन मीडियम फॉर न्यूक्लियर कॉम्पोनेंट्स, अगेन इंपॉर्टेंट फॉर प्री एंड मेंस। नेक्स्ट, न्यूक्लियोलस। अगर हम इस न्यूक्लियस को ध्यान से देखें, इस न्यूक्लियस के ठीक सेंटर में आपको ये स्फेरिकल स्ट्रक्चर दिख जाएगा, इसी स्फेरिकल स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोलस। वैसे न्यूक्लियोलस है क्या, इस न्यूक्लियस में अगर आप ध्यान से देखें, ये आपको यहाँ पे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स ये सब दिख रहा है ना, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स क्या है, डीएनए है, ठीक, डीएनए और आरएनए भी यहाँ पे मौजूद है। अब ये चारों तरफ ऐसे बिखरे हुए हैं, लेकिन बिखरे हुए होने की वजह से एक आध जगहों पे क्या होता है, सारे के सारे डीएनए क्या हो जाते हैं, एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, कंसेंट्रेट हो जाते हैं। अब उस कंसेंट्रेटेड एरिया का शेप क्या है, स्फेरिकल या फिर राउंड शेप हो जाता है, और उसी कंसेंट्रेटेड एरिया को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोलस। ठीक, तो देखते हैं न्यूक्लियोलस, जब हम न्यूक्लियोलस की बात करते हैं, इसका शेप क्या रहेगा, इट इज स्फेरिकल इन स्ट्रक्चर। डायग्राम में आपको दिख जाएगा इट इज स्फेरिकल इन स्ट्रक्चर, एंड देयर कैन बी वन और मोर न्यूक्लियोलस इन द न्यूक्लियस। क्योंकि न्यूक्लियोलस की खासियत क्या है, जहां पे डीएनए एक साथ इकट्ठी हो गई, उस कंसेंट्रेटेड एरिया को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोलस। इट इज साइट फॉर सिंथेसिस ऑफ आरएनए एंड मैक्सिमम डीएनए इज कंटेन्ड हियर। मैंने अभी कहा था यहाँ पे डीएनए यहाँ पे क्या हो जाती है, कंसेंट्रेट हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है, और जहां डीएनए है वहीं पे नया आरएनए भी बनता है। इसी वजह से यहाँ पे हमने टर्म यूज करा है,
It is the site for synthesis of RNA, and maximum DNA is contained here. Next, the main components of nucleus are ribonucleic acid, matlab RNA, deoxyribonucleic acid, matlab DNA, and protein. तो ये जो nucleus है, ये DNA, RNA और protein से बना हुआ है. ठीक, यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जो मेन कंपोनेंट्स ऑफ न्यूक्लियोलस है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट, क्रोमोसोम और क्रोमैटिन. जो पिछले वाले डायग्राम में आपने ध्यान दिया होगा, न्यूक्लियस के चार कंपोनेंट्स जब हमने बात करी थी, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर प्लाज्मा और क्रोमोसोम. क्रोमोसोम ये हमारा डीएनए ही है. आपको इस डायग्राम में आपको ये दिख जाएगा डीएनए है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा जो हमारा डीएनए है ये क्या है, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर फॉर्म में मौजूद है. ये आपको यहाँ पे दिख जाएगा डबल हेलिकल स्ट्रक्चर. नाउ ये जो डीएनए है ये रेशे जैसे या फिर थ्रेड जैसा होता है, लेकिन यही थ्रेड लाइक डीएनए आपस में टाइटली पैक होके एक एक्स जैसा एक स्ट्रक्चर बनाता है. डायग्राम में आपको दिख जाएगा ये हमारा थ्रेड लाइक डीएनए, यहाँ पे जो थ्रेड लाइक डीएनए है ये टाइटली पैक होते होते क्या बन गया, एक एक्स शेप का स्ट्रक्चर बन गया है. इसी एक्स शेप के स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, क्रोमोसोम. देखते हैं व्हाट इज क्रोमोसोम. क्रोमोसोम्स हैव बीन डिफाइंड एज बंडल्स ऑफ टाइटली कॉइल्ड डीएनए लोकेटेड विद इन द न्यूक्लियस ऑफ ऑलमोस्ट एवरी सेल इन आर बॉडी. इसे हम कहते हैं क्रोमोसोम. क्रोमोसोम इज इंपॉर्टेंट एज अ थ्री मार्कर. सो क्रोमोसोम क्या है, इट इज बंडल्स ऑफ टाइटली कॉइल्ड डीएनए लोकेटेड विद इन द न्यूक्लियस ऑफ ऑलमोस्ट एवरी सेल इन आर बॉडी. हर सेल के अंदर एक क्रोमोसोम मौजूद रहेगी. डायग्राम पे ध्यान से देखिएगा वापस से, जो डीएनए का जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, टॉप लेफ्ट से ध्यान दीजिएगा, ये जो हमारी डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, यही डबल स्ट्रैंडेड डीएनए आगे चल के क्या हो रही है, टाइटली पैक हो रही है. ठीक, टाइटली पैक होके क्या बन जा रही है, एक एक्स जैसी एक स्ट्रक्चर बन जाती है. ये टाइटली पैक हो गया, ये देखिए सुपर कॉइल हो गया है. कॉइल होके ये एक एक्स शेप जैसा एक स्ट्रक्चर बनेगा, और इसी एक्स शेप के स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, क्रोमोसोम. वहीं पे क्रोमैटिन क्या है, क्रोमैटिन इज अ सब्सटेंस विद इन द क्रोमोसोम. क्रोमोसोम के अंदर ही क्रोमैटिन मौजूद है, एंड इट कंसिस्ट ऑफ डीएनए एंड प्रोटीन. इसी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को ध्यान से देखते हैं, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर हमारा डीएनए हो गया, और इसी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर के अंदर ही आपको यहाँ पे दिख जाएगा सर्क्यूलर कुछ चीजें मौजूद है, बॉल जैसी जो चीजें मौजूद है, दीज आर योर प्रोटीन. तो ये डीएनए प्लस जब प्रोटीन आपस में मिल जाती हैं तो ये बन जाता है हमारे लिए क्या, क्रोमैटिन. सो क्रोमैटिन इज अ सब्सटेंस विद इन द क्रोमोसोम, विद इन अ क्रोमोसोम कंसिस्टिंग ऑफ डीएनए एंड प्रोटीन. नेक्स्ट, मेजर प्रोटीन्स इन क्रोमैटिन आर हिस्टोन्स. ये हमारे लिए प्री के लिए जरूरी. तो क्रोमैटिन में कौन सी प्रोटीन मौजूद है, हिस्टोन. काम क्या है हिस्टोन का, इट हेल्प्स इन पैकेजिंग द डीएनए इन अ कॉम्पैक्ट फॉर्म दैट फिट्स द सेल. तो ये है क्रोमोसोम. क्रोमोसोम को हम एज अ थ्री मार्कर और प्री के लिए भी मार्क करेंगे. साथ ही साथ याद रखेंगे ह्यूमन का क्रोमोसोम नंबर क्या है. हमारी बॉडी में या फिर हमारी बॉडी के हर एक सेल के अंदर 46 क्रोमोसोम है, जो कि पेयर फॉर्म है. दैट मींस वी हैव 23 पेयर्स और 46 क्रोमोसोम. बाय द वे, नंबर ऑफ क्रोमोसोम इज जेनेटिक आइडेंटिटी ऑफ एन ऑर्गेनिज्म. जैसे हमारे लिए क्या है, वी हैव 46 क्रोमोसोम या फिर 23 पेयर्स, ये हमारी जेनेटिक आइडेंटिटी है. अगर इससे कम ज्यादा हो जाएगा हम इंसान में नहीं गिने जाएंगे. सो विल वाइंड अप टुडेस लेक्चर ओवर हियर. वापस से क्या क्या पढ़ा हमने आज, सेल बाउंड्री जहाँ पे सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ा. फिर हमने पढ़ा न्यूक्लियस के बारे में, न्यूक्लियस में हमने क्या पढ़ा, ब्रेन ऑफ द सेल है. रॉबर्ट ब्राउन ने इसको डिस्कवर करा था. चार कॉम्पोनेंट्स है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियोप्लास्ट, न्यूक्लियोलस और क्रोमोसोम. हैव ए गुड डे.